नमस्कार दोस्तों। आपको बताते चलें कि जो लोग पुरानी खाँसी अर्थात काली खाँसी से परेशान हैं, अब उनको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए लेकर आए हैं गज़ब की जानकारी। ध्यान से सुनिएगा। बाज़ार से जाकर थोड़ा-सा सुहागा ले आएँगे, सुहागा। उसके बाद उसको तवे पे बढ़िया से गर्म करके उसको पीस लेंगे। पीसने के बाद उसमें थोड़ा-सा अदरक का रस मिलाएँगे। बढ़िया से मिलाने के बाद थोड़ा-सा शहद लेकर उसको लपेट कर उसका रसोत्सादन करेंगे। 8 से 10 दिन तक यह प्रयोग करने पर आप पाते हैं कि खाँसी खत्म, बात खत्म।